महाराष्ट्र टुडे 24 फोर न्यूज सत्य परिस्थितीचा सविस्तर आढावा धार्मिक स्थळ अवमानना प्रकरणी गुन्हा दाखल करून कारवाईची मागणी भादली येथील एका धार्मिक स्थळावर काही अज्ञात तरुणांनी आक्षेपार्ह लिखाण लिहून धार्मिक बाहुना दुकावून दोन समाजात ते निर्माण करण्याचा प्रयत्न केला त्याबद्दल भादली ग्रामस्थांनी नाशिराबाद पोलीस स्टेशन येथे प्रत्यक्ष जाऊन कारवाईची मागणी केली असता पोलिसांनी आवश्यक ती कारवाई न केल्याने भादली येथील ग्रामस्थांनी ये गुरुवारी जळगाव येथील सामाजिक कार्यकर्ते फारुख शेख यांची भेट घेतली असता त्यांनी त्वरित माननीय पोलीस अधीक्षक महेश्वर रेड्डी साहेब यांची भेट घेऊन त्यांना वस्तुस्थितीजन्य पुरावा व सीसीटीव्ही कॅमेराचे पेनड्राईव्ह देऊन गुन्हा दाखल करण्यात करून संबंधितांवर कडक कायदेशीर कारवाई करण्याची मागणी केली जेणेकरून भविष्यात पुन्हा अशा प्रकारची पुनरावृत्ती कोणी करता कामा नये अशी मागणी करण्यात आली यावेळी फारुख शेख सोबत भादलीचे ग्रामस्थ मोठ्या प्रमाणात उपस्थित होते यात प्रामुख्याने अब्दुल रहमान पटेल आरिफ फकीरा मन्यार राफिक सलीम पटेल आदींची उपस्थिती होती काल एक मई दो को भादली जामा मस्जिद पे कुछ शरपसंत लोगों ने कुछ ऐसे ऑब्जेक्शन अगर लिखा लिख दिए थे जिसकी वजह से हमारी धार्मिक भावनाएं दुख रही थी हमने वहाँ के बादली के लोगों ने इमीडिएट पुलिस को बुलाया पुलिस ने आके उसको साफ किया लेकिन दो बजे की घटना लेकिन रात के नौ बजे तक उन्होंने कोई एफ हमारी दर्ज नहीं की थी इसलिए ये सब लोग आज जलगाँव आए हमने जाके माननीय पुलिस अधीक्षक रेड्डी साहब को मिले और उनको यह सब बातें बताई और लिखित तौर पे उनको हमने एविडेंस पेश किए कि हमारे पास सीसीटीवी कैमरा है और ये कैमरे में देखिए कि लड़के किस तरह से मस्जिद की दीवार पे लिख रहे हैं उन्होंने वो सब देखा और एस साहब ने तुरंत कहा कि मैं एफ रजिस्टर कराता तो हूँ आप बेफिक्र रही है और उन्होंने हमारे एप्लीकेशन पर इमीजिएट एफ रजिस्ट्रेशन के लिए नशीराबाद पुलिस स्टेशन को कहा और अलहमदिल्ला अभी साढ़े आठ बजे नशेराबाद स्टेशन में गुना रजिस्टर नंबर बहत्तर पब्लिक चौबीस भारतीय दंड विधान कायदा दो सौ ए के तहत वो गुना दर्ज हो चुका है इसलिए हम माननीय पुलिस अधीक्षक रेड्डी साहब का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने इमिजिएट वो गुना दाखिल किया और नशेराबाद पुलिसों का भी हम शुक्रिया अदा करते कि उन्होंने हमें कोऑपरेट किया इस पूरे एपिसोड में अगर हमको भाजली से जिन जिन लोगों ने आकर मुझे कहा और मिले और मैंने जो जो कहा वो डॉक्यूमेंट ला के दिए उनमें खास करके हमारे रहमान पटेल थे जिनके नाम की हमने एफ बनाई ारिफ़ फकीरा मनियार थे रफीक सलीम पटेल थे जावेद पिंजारी साहब थे गुलाब पटेल थे जाकिर पटेल थे आलिम पटेल थे शरीफ पिंजारी थे फिरोज पिंजारी थे सिद्दीक पटेल थे शफीक पटेल थे हसन पटेल साहब थे एजाज पटेल साहब इरफान पिंजारी और सलीम अब्बास पटेल साहब थे इन लोगों ने भी आकर यहाँ पर पूरा साथ दिया और अल्लाह का शुक्र है कि उन चारों लड़कों के खिलाफ गुना रजिस्टर हो चुका है और मैं आज आपको मीडिया के माध्यम से यही कहूँगा कि जो भी होता है जो हमको इमीडिएट पुलिस में वो कार्रवाई होनी चाहिए इसलिए पुलिस महकमे से हमने मिलना चाहिए पुलिस महकमे के पास जाना चाहिए और अपनी शिकायत दर्ज करनी चाहिए फारुक शेख जलगा कल दोपहर को हम भातीगाँव के रहवासी है कल दोपहर में कुछ अज्ञात लड़कों ने मस्जिद के दीवार के ऊपर कुछ गलत लिखा हुआ था तो हमने देखे उसको फिर हमने तुरंत नश्रावाद को कॉल किए और एक सौ बारह के ऊपर भी कॉल किए वहाँ से एक घंटे के बाद में पुलिस वाले आए उन्होंने भी देखे और फिर उन्होंने हमने कार्रवाई की मांग की उनके ऊपर तो उन्होंने कहा कि ठीक है आप नशराबाद आइए और कंप्लेंट दर्ज करा दीजिए तो फिर हम नशेराबाद गए लेकिन उन्होंने हमारी कंप्लेंट नहीं ली सिर्फ लेखी अर्ज लिया उन्होंने और हमारे जो पक्की कम्प्लेंट लेते है उन्होंने वो नहीं लिए और ऐसे कुछ बातें ऐसे बोल के हमको बोले कि लेके अर्ज दे दो और उसके बाद में हमको वहाँ से उन्होंने अर्ज लेने के बाद में बोले कि अभी हो गया अभी जा सकते हैं तो हमारा जो कंप्लेन थी उन्होंने नहीं लिए इसलिए आज हम यहाँ पे भारूक शेख साहब की को साथ में लेकर हम यहाँ पे एस साहब से मिलने के लिए आए थे दे निवेदन देने के लिए तो हमने भी निवेदन दिया है दे चुके हैं हम तो हमारी यही मांगनी है कि जो भी जिसने भी ये किया है तो उसको उसकी सजा मिलनी चाहिए ये हमारी पूरी हमार ग्रामस्थ भादले गाँव के ग्रामस्थ है और हम सभी की यही हमारी मांगनी है कि पुलिस प्रशासन ने हमको न्याय दे, देना चाहिए और हमको उनसे उम्मीद है कि वो हमको न्याय देगी अजत महाराष्ट्र टुडे 24 फोर न्यूज ला सब्सक्राइब करा सत्य परिस्थिति का सविस्तर आढ़ावा पहा